तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। और आज का टॉपिक होने वाला है कि आप लोग बिना बोले कैसे ब्लॉग बनाएंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये थोड़ा डेमो था, एक मिनट कुछ सेकंड का। और आप इस तरीके से बना सकते हैं और इसी तरीके से बनाएं, आपकी वीडियो वायरल होगी। और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर लें।